अभी पिछले मंथ की बात है, 20 बच्चों की डेथ हो गई, वो भी सिर्फ एक कफ सिरप की वजह से। देखो होता क्या है, ये कोल्ड्रिफ नाम की एक कफ सिरप, इसको पीने के बाद बच्चों की तबियत खराब हुई और उनको एडमिट करवाया गया हॉस्पिटल में। वहां डॉक्टरों ने पाया कि इनको तो किडनी फेलियर हुआ है। ऐसा हुआ इसलिए क्योंकि ये जो कफ सिरप आते हैं इनके अंदर एक केमिकल आता है डाई इथाइलिन ग्लाइकोल, जिसका सेफ परसेंट डब्ल्यूएचओ ने डिसाइड कर रखा है 0.10%। लेकिन जो ये कोल्ड्रिफ नाम की कफ सिरप थी, इसके अंदर जब लैब टेस्ट करे गए तो पाया गया कि यही केमिकल 45% तक है, जो ह्यूमंस के लिए पूरी तरह हार्मफुल है। आपको ध्यान यहाँ ये रखना है, ये कोई पहला केस नहीं है जिसके अंदर ऐसा हुआ हो। पहले भी उज्बेकिस्तान में 18 बच्चों की जान जा चुकी है। आपको ध्यान ये रखना है कि जो भी ट्रस्टेड ब्रांड्स हैं, सिर्फ उन्हीं की कफ सिरप को यूज कीजिए, क्योंकि क्या पता कौन सी कंपनी के किस बैच के अंदर ये डिस्फंक्शन हुआ है।